पाकिस्तानी ट्रक आर्ट जो कि पूरी दुनिया में मशहूर है। पाकिस्तानी ट्रक आर्ट चाहे किसी ट्रक पर हो, किसी मज़दा पर हो या किसी बस पर हो, ये खूबसूरती में अपनी मिसाल आप है। इसी तरह हमारे सामने ट्रक आर्ट से मुज़य्यन एक मज़दा खड़ा है। ट्रकों के पीछे लिखे जाने वाले जुमले अपनी मिसाल आप होते हैं। आइए हमारे साथ देखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ रियासत अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल रियासत कश्मीरी। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, अल्लाह ताला के हिफ्ज़ व अमान में होंगे। इस वक्त आप देख सकते हैं मेरे पीछे एक बहुत ही खूबसूरत ट्रक है, मज़दा इसे बोलते हैं। माशाल्लाह ट्रक आर्ट है, ये बहुत ही खूबसूरत आर्ट है। आज की वीडियो में आपको मैं दिखाता हूँ। ये उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगेगी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इन गाड़ियों की डेकोरेशन मुकम्मल तौर पर हाथों से की जाती है। जब ये गाड़ियाँ तैयार होने जाती हैं तो हर ड्राइवर की यही ख्वाहिश होती है कि ये गाड़ी इस तरह तैयार हो कि जब ये रोड पर निकले तो सबसे ज़्यादा हसीन मेरी गाड़ी ही लगे। इन गाड़ियों के ड्राइवर इनको बहुत शौक से तैयार करवाते हैं।